अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, जहाँ भी हैं ठीक रहें, सलामत रहें। आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ आपके साथ। को बहुत देर बाद अनबॉक्सिंग की एक वीडियो लेके आया हूँ। आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ जी एयरपोर्ट्स ने E7s TWS, ये मॉडल है इसका। और इसकी पाकिस्तान में प्राइस क्या है, और अगर आप अली एक्सप्रेस से मंगवाते हैं वहाँ पे क्या दराज से बाई करें तो क्या प्राइस है, ये सब कुछ मैं आपको इसी वीडियो में बताऊँगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। लेट्स स्टार्ट दिस ब्यूटीफुल ब्लॉग विद दिस ब्यूटीफुल नाइट। चलें अनबॉक्सिंग इसकी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये पोस्ट ऑफिस का जो एक होता है पैकेट वो है, और इसके अंदर ये आप देख सकते हैं एयरपोर्ट की डिब्बी है जिससे आप चार्ज वगैरह कर सकते हैं इसे। इसके साथ आपको एक एयरपोर्ट्स की ये देखें ये डिब्बी है, ये मैं आपको बाद में दिखाता हूँ। आपको एक USB वायर मिलती है, ये देख सकते हैं, ये है जी सादा ही है। ये बाद में आपको करके भी दिखाऊंगा चार्ज किस तरह करना है। बाकी आपको ये 4 ईयर टिप्स मिलती हैं, एक तो उसमें पहली लगी होती हैं, बाकी ये 3 है। अगर आपके कान की साइज़ के मुताबिक है, अगर आपका बड़ा है तो उसके मुताबिक ये वाली। नॉर्मल भी इसमें पड़ी है, नॉर्मल पहली लगी होती है, ये छोटी वाली है, देख सकते हैं। क्वालिटी वगैरह काफ़ी अच्छी है, अगर आप ऐसे पाकिस्तान से लें तो इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं मिलेगी। वैसे मैं आपको बताता हूँ इसकी एंड पे इसकी प्राइस पाकिस्तान में क्या मिलती है। ये मैनुअल यूज़र गाइड है, ये देखते हैं इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है। इसका नाम जो है वो E7s है, और चार्जिंग 3.7 वाट mAh है जी 800। 1.5 घंटे में फुल चार्ज हो जाती है, और तकरीबन स्टैंड बाई टाइम है इसका 40 आवर्स, कार टाइम 5 आवर्स है, और प्ले टाइम 4 आवर्स। उसके बाद अगर आप इस बॉक्स के, ये जो बॉक्स है ना अकेला, ये इनको 3 बार चार्ज कर सकता है। ये जो है ये चलेंगी 5 घंटे लगातार अगर आप कॉल वगैरह करें, और उसके बाद आप इसमें अगर रख लें, ये मैं आपको करके दिखाता हूँ चार्ज भी होंगी। ये देखें जब ये रेड लाइट चलती है इसका मतलब होता है कि ये चार्ज हो रहे हैं। ये आपको नज़र आ गई जो चार्जिंग है ये इस बॉक्स की है 92%। जो इनकी है वो आपको मोबाइल में जब आप कनेक्ट करेंगे मैं आपको करके दिखाऊंगा, उसमें आपको नज़र आ जाएगी कि इसकी कितनी परसेंटेज चार्जिंग हुई पड़ी है। तो अभी मैं आपको इसकी म्यूज़िक गिटार स्टैंड पे करूँगा। अभी आपको मैं इसकी ना चार्जिंग निकाल के दिखाता हूँ। मोबाइल के साथ पहले कनेक्ट कर लूँ, उसके बाद ये अभी मैंने पावर ऑन करता हूँ। आप इसे कुछ सेकंड प्रेस करेंगे, देखना पावर ऑन हो जाएगी। ये पावर ऑन हुई है। इसके बाद अपने सेल में आप ये ब्लूटूथ ऑन करें, इसके बाद ये देखना ये कनेक्ट होगी। ये आप चार्जिंग देख सकते हैं 90% है। तो अगर आप इसको इस बॉक्स के साथ चार्ज करते हैं, ये मैं आपको करके दिखाता हूँ किस तरह आपने करनी। इसको आप खोलें, ये देखें चार्जिंग पे लग गई है। ये इस वक्त चार्ज हो रही है, 90% इसकी चार्जिंग है। और इसको अगर आपने इसको बॉक्स को चार्ज करना हो तो ये जो आपको माइक्रो USB मिलती है, इसको आप यहाँ पे लगाएं और आराम से चार्ज कर सकते हैं। अगर इसके साउंड क्वालिटी की बात की जाए तो बहुत अच्छी है इस प्राइस रेंज में। और मुझे कितने की मिली है, आप अगर इसे अली एक्सप्रेस से बाई करेंगे तो आपको मिलेगी तकरीबन इस वक्त 5 से 4-5 डॉलर जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 1200 से 1300 बन जाते हैं तकरीबन इतना बनता है। अगर आप अली दराज से लेते हैं वहाँ पे आपको ये मिल जाएगी 2000 की 2200 इतने की। मार्केट में लेते हैं वहाँ पे इसकी कॉपीज़ भी होंगी, उनका नाम E7s नहीं, मार्केट वाले E7s कहते हैं, तो वो कोई और ही होगी। इसके जो रिज़ल्ट है मतलब ये जो साउंड रिज़ल्ट है बहुत अच्छा है, मैंने चेक किया था। मतलब काफ़ी अच्छा है, बेस वगैरह हर चीज़, आवाज़ वगैरह कोई इतनी ख़राब नहीं होती, दोनों में बराबर है। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो दराज पे भी ले सकते हैं, अली एक्सप्रेस पे भी ले सकते हैं, सेल भी लगेगी तब भी ले सकते हैं। ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, नीचे जाके बेल आइकन प्रेस करें और सब्सक्राइब ज़रूर करना है।
मुझे दीजिए इजाज़त, नेक्स्ट वीडियो में आपसे होगी मुलाकात। अल्लाह हाफिज़।